लड़की को देखिए दोस्तों, ये लड़की पैर पे पर्ची रखकर इस लड़के को दे देती है। उसके बाद ये लड़का इस पर्ची को पढ़ने लगता है। तो इस पर्ची में लिखा होता है, तुम काफी हॉट हो, आई लाइक यू, क्या तुम मेरे बॉयफ्रेंड बनोगे। उसके बाद ये काले शर्ट वाले लड़के के फोन में कॉल आ जाता है और ये लड़का फोन रिसीव करने के लिए चले जाता है। उसके बाद ये लड़का बोलता है, ये क्या हरकत है तुम्हारी, तुम मेरे दोस्त की बीबी हो और तुम मेरी भाभी लगती हो, तुमको शर्म नहीं आती ये सब करते हुए। ये लड़के बोलते है, भाभी है तो क्या हुआ, मुझे प्यार करने का हक नहीं है क्या। ये लड़का इस काले शर्ट वाले लड़के को सारी चीजें बता देता है। आगे इस वीडियो में क्या हुआ ये जानने से पहले हे महादेव, इस वीडियो को जो भी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उनके माता पिता को हमेशा खुश रखना और आप लोग कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर से लिख देना। उसके बाद ये दोनों जोर जोर से हंसने लगते हैं और ये लड़की इस लड़के को बोलती है, तुम दूसरे दोस्त की तरह तुम तो नहीं हो ना, इसीलिए हमने ये सब किया था।